हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग एंड वेलकम टू स्टॉक इट स्मार्ट सेशन। टुडे इज मंडे। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है इन स्टॉक इट स्मार्ट सेशन। आई होप एवरीवन कैन सी निकिता स्क्रीन। सो टुडे द सेशन इज आइडियली वी गोना टीच यू हाउ टू क्रिएट योर वॉच लिस्ट, पोर्टफोलियो, आईपीओ, हाउ टू टेक नॉलेज फ्रॉम आईपीओ सेक्शन, न्यूज एंड अपडेट्स, एंड हाउ टू यू नो अंडरस्टैंड फर्दर ऑन एफआईआई एंड डीआईआई एक्टिविटीज। So all these will be discussed by Nikita Goenka today. She is a blue tick analyst, RA qualified, and working with Stockage full time. And I'm Swati. I will be taking the Stockage social platform. So welcome everyone. So I'll just say a quickly hi to Nikita so that she can just start the session. After she covers the entire session, then I will cover the Stockage social platform. Nikita, over to you, and thank you for joining this Monday. थैंक यू स्वाति दी. गुड इवनिंग एवरीवन. आई होप माय वॉइस इज ऑडिबल एंड आल्सो माय स्क्रीन इज विजिबल. सो Yes, absolutely. या लेट्स जस्ट बिगिन टुडे सेशन. सो द फर्स्ट टॉपिक फॉर टुडे, सो दिस इज द वेब डॉट स्टॉकेज एप्लीकेशन एंड दिस इज हाउ इट लुक्स लाइक. आई प्रेफर यूजिंग द वेब एप्लीकेशन बिकॉज इट हेल्प्स मी टू डू माई एनालिसिस इन अ मच इजियर वे. बट इवन इफ यू ओपन योर मोबाइल ऐप, दिस विल बी विजिबल लाइक दिस. द आइकन्स विल बी द सेम. सो द फर्स्ट टॉपिक दैट वी विल बी डिस्कसिंग इज न्यूज एंड अपडेट्स. न्यूज एंड अपडेट्स, द फर्स्ट पार्ट इज द अपडेट सेक्शन. So under the update section, we have the names of the stocks which have some news that have occurred in that particular stock. Also, if there is a result that has been announced, because currently the result season is going, that is also updated under this news section. So if you can see, HDFC Asset and HDFC Life Insurance are the two company major companies that declared their results today and which has been updated over here. Also, there are other stocks which have had some news related to them that is also mentioned. So this section is very important and is very useful because it firstly helps you to stay updated with whatever is happening in the market. Secondly, if you wish to identify the stocks where a news-based movement is likely to happen or where the stock will be in momentum, this helps you to filter out those stocks. So what I do is in the morning before the market opens, I just come over here. I look at the stocks and it helps me to make a list of those stocks that will be in action today. Also during the market hours, if I see a spike or a sharp down move in any particular stock, I just come over here and check if there has been a news in that particular stock. And it helps me to, stay updated regarding why a particular stock has given such a movement. This section, the best part is updated during the market hours as well. So this is a real-time section which is updated on a real-time basis. And that is why this is very important. Also, if you want to read more about it, say for example, you want to see the result of this company, you can just click over here. Just go to click on the name of the stock and it will take you to the details of the stock. And then you can just click on financials to see the result. So if you can just see... just go to fundamentals, then click on result and you will be able to see the updated result of the company. The next part is the upcoming part. Under the upcoming part, there are two sections. One is the corporate actions. So as we all know, there are mainly four types of corporate actions, that is bonus, dividend, rights and splits. And all the time, there are so many stocks in the market which are, constantly being traded ex, say, corporate actions. And it becomes difficult to keep a track of which stock is trading which ex corporate action on which date. So what we have done is we have created this corporate action calendar for you. Okay, sir, if you want Hindi, I'll just try to speak in both the languages so that it can, cater to all the users. Yeah, so corporate actions... we have created this corporate actions calendar for you. इसमें क्या होता है कि जो भी stocks के corporate actions के ex date है, that can be seen over here. जैसे कि आज अगर आप देखो, तो बहुत सारे stocks ex dividend trade करने वाले थे, and Alembic Pharma, Duncan Engineering, Gujarat, Themisys, so on and so forth. तो ये आपको बहुत easy हो जाता है track करने में कि कौन से date पे कौन सा stock का आज corporate action है. Because many times it happens that suddenly we see कि कोई stock suddenly एक sharp down move में trade कर रहा है and हमें लगता है कि ये stock आज negative है या बहुत ज़्यादा weak है, but it is not the case.
इट इज इम्पोर्टेंट कि बिफोर वी कंक्लूड कि भाई वो स्टॉक वीक है या गैप डाउन ओपन किया है, हम एक बार चेक कर लेना चाहिए कि कहीं वो एक्स कॉर्पोरेट एक्शन तो नहीं ट्रेड कर रहा. सो दिस देन कम्स इन हैंडी. तो अगर हम कल के लिए देखें तो टुमारो CDSLC विल बी ट्रेडिंग एक्स डिविडेंड बाय फाइनल डिविडेंड एज वेल एज स्पेशल डिविडेंड. सो इफ यू कैन सी इट विल बी ट्रेडिंग एक्स डिविडेंड बाय 22 rupees. 19 इज फाइनल डिविडेंड एंड ₹3 इज स्पेशल डिविडेंड. सिमिलरली डॉक्टर रेड्डीज वुड बी ट्रेडिंग एक्स डिविडेंड बाय ₹40. तो कल जब ये स्टॉक्स गैप डाउन खोलेंगे तो दैट विल नॉट बी अ गैप डाउन ओपनिंग. दैट वुड बेसिकली बी कि ये एक एडजस्टेड ओपनिंग होगी बेस्ड ऑन द कॉर्पोरेट एक्शंस. सो सिमिलरली आप एक लिस्ट बनाकर नोट कर सकते हैं. इफ यू हैव पोजिशंस इन स्टॉक्स तो आपको आइडेंटिफाई आप कर सकते हो कि ये स्टॉक्स कल कॉर्पोरेट एक्शंस एक्स कॉर्पोरेट एक्शंस ट्रेड करेंगे. ऑल्सो अगर आप देखो स्क्रॉल डाउन करो तो हमने यहाँ पर आगे तक का आप लोगों को प्रोवाइड कर रखा है. व्हाई इट इज इम्पोर्टेंट इज कि से इफ यू आर अ ट्रेडर एंड इफ यू आर क्रिएटिंग अ पोजिशन, यू कैन जस्ट कम ओवर हियर एंड चेक कि आने वाले 2-3 दिन में या आने वाले 1 वीक में कोई कॉर्पोरेट एक्शन अगर है. सो इट बिकम्स ईजियर कि आप अपने पोजिशन को उस हिसाब से चाहे स्क्वायर ऑफ कर लो कॉर्पोरेट एक्शन के एक्स डेट के पहले या मैनेज कर लो. बिकॉज जनरली जब कॉर्पोरेट एक्शन होता है तो स्ट्राइक प्राइसेस भी चेंज होते हैं. सो इट बिकम्स ईजियर टू मैनेज योर पोजिशन. सेकेंडली इफ यू आर होल्डिंग स्टॉक्स इन योर पोर्टफोलियो देन ऑल्सो इट इज इम्पॉर्टेंट दैट यू शुड बी अवेयर कि आपके पोर्टफोलियो स्टॉक्स में कोई कॉर्पोरेट एक्शन हो रहे हैं कि नहीं. अगेन यू कैन कम टू दिस सेक्शन एंड फाइंड इट आउट. ऑल्सो अगर आप इंडिविजुअली सिर्फ देखना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं. जैसे बोनस पर अगर हम क्लिक करें तो कल MM Forgings विल बी ट्रेडिंग एक्स बोनस एंड फ्राइडे को देर इज अनदर स्टॉक विच विल बी ट्रेडिंग एक्स बोनस. सिमिलरली डिविडेंड अगर आप देखो तो एक्स डिविडेंड के सारे स्टॉक्स के लिस्ट है. राइट्स पर जाएंगे तो राइट्स के लिस्ट है. तो कल 3 stocks एक्स राइट भी ट्रेड करेंगे. सो अगेन सी इट बिकम्स वेरी यूजफुल कि आपको पता रहेगा कि ये स्टॉक्स में कल कॉर्पोरेट एक्शन है. ऑल्सो अगर आपको इन कॉर्पोरेट एक्शन के बारे में जानना है देन वी हैव दिस सेक्शन फॉर यू जहां पर यू नो यू कैन जस्ट सी कि ये फीचर को कैसे यूज करना है, वाई दीज कॉर्पोरेट एक्शन आर इम्पोर्टेंट, एक्स डेट का मतलब क्या होता है और आप कैसे यूज कर सकते हैं. सो यू कैन जस्ट रीड दिस इंफॉर्मेशन बॉक्स एंड इट विल गाइड यू. सेकेंड इज द इवेंट सेक्शन. इवेंट सेक्शन में आपको ये बताते हैं कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट इवेंट्स हैं विच मे हैव एन इम्पैक्ट ऑन द मूवमेंट ऑफ द मार्केट. सो फेड पॉलिसी, RBI पॉलिसी, US या डोमेस्टिक यू नो इन्फ्लेशन, CPI डेटा, ऑल दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट एंड इट इज इम्पॉर्टेंट दैट वी कीप अ ट्रैक ऑफ दीज डेटा. तो सिर्फ इंडिया के डेटा इंपॉर्टेंट नहीं है, ग्लोबली भी अब जो भी इवेंट्स ऐसे होते हैं दे हैव एन इम्पैक्ट ऑन आर मार्केट. दैट इज वाई वी हैव क्रिएटेड दिस इवेंट्स कैलेंडर फॉर यू, स्पेशली फॉर द ट्रेडर्स जो रेगुलरली ट्रेड करते हैं. उनके लिए जरूरी है कि वो ध्यान रखें कि क्या क्या इंपॉर्टेंट इवेंट्स है. तो जैसे अगर हम आज देखें कि मेनली इंडिया का WPI इन्फ्लेशन डेटा इज इम्पॉर्टेंट विच इज बींग रिलीज टूडे एंड सेकेंडली US फेड चेयर पावेल का कुछ कॉमेंट्री है अगेन विच इज इम्पॉर्टेंट बिकॉज ऑफ अ रेट कट. इट इज रिलेटेड टू द रेट कट एंड वी ऑल नो रेट कट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस. It is an important event that everybody is in the markets is eyeing. If there is a September rate cut, then we all know it will be positive for the Indian markets. So again, his speech is very important. So we know that today these two important events are there. I think the rest of the events are not yet updated. They will be updated very soon and then aap isko track kar sakte. Third part is the result section. Under the result section, again, there are two parts. So since the quarter one result season has started, this is a very important and a very useful section. Upcoming section is your result calendar. आपको जानना है कौन से stocks कौन से date पर results declare कर रहे हैं. Just come over here and you can just see the names of the stocks. So for example, what I did today morning, I just came, I opened the result section. मैंने आज देख लिया कि ये सारे stocks हैं. अगर मेरे पोर्टफोलियो में कोई था तो आई नोटेड देम एंड इफ आई वाज ट्रेडिंग इन एनी स्टॉक से आई वाज गिविंग एनी व्यू ऑन एनी स्टॉक. सो आई वाज वेरी केयरफुल दैट इफ देयर इज अ रिजल्ट ऑन इट. सो दिस बिकम्स वेरी इंपॉर्टेंट एंड यूजफुल कि आपको पता है कि भाई ये स्टॉक आज इस दिन रिजल्ट की वजह से मूव कर रहा है एंड इट ऑल्सो शुड बी ऑन आर फोकस. वॉट वी हैव डन इज वी हैव ऑल्सो प्रोवाइडेड दिस 1 week चार्ट विच हेल्प्स अस टू यू नो एनालाइज की लास्ट 1 week से स्टॉक कैसा कर रहा था. सो से फॉर एग्जाम्पल जियो फाइनेंशियल, इफ यू कैन जस्ट सी एक छोटा सा ये जो चार्ट है अगर हम देखें तो
दिस इज इन एन अपट्रेंड बिकॉज दिस इज अ ग्रीन चार्ट एंड यू कैन सी कि लास्ट वन वीक में ये एक अपट्रेंड दिया है. सिमिलरली एचडीएफसी लाइफ थोड़ा साइडवेज मूव कर रहा है, इज इन एन अपट्रेंड बट इट वॉज मूविंग साइडवेज. अगेन अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो इट टेक्स यू टू द डिटेल रिजल्ट. सो एज यू कैन सी कि जून क्वार्टर का रिजल्ट अपडेट हो गया है यहाँ पर. सो अगेन फॉर टुमारो अगर हम देखें कि कौन कौन से स्टॉक्स डिक्लेयर करें तो यू कैन जस्ट स्क्रॉल डाउन और आप देख सकते हैं कि कल मेजर स्टॉक्स में बजाज ऑटो है, L&T फाइनेंस, सेंचुरी टेक्सटाइल, हिमाद्री स्पेशलिटी, सो ऑन एंड सो फोर्थ. तो अगर आप किसी स्टॉक में ट्रेडिंग कर रहे हैं, आपका ओपन पोजिशन है, देन यू शुड बी अवेयर कि ये स्टॉक का कल रिजल्ट है. और अगर आपका पोर्टफोलियो स्टॉक है, इफ यू आर इंटरेस्टेड टू नो कि स्टॉक फंडामेंटली कैसा कर रहा है, देन ऑल्सो यू विल बी अवेयर ऑफ द पोर्टफोलियो स्टॉक डिक्लेयरिंग द रिजल्ट ऑन अ पर्टिकुलर डेट. So you can just scroll down and take a note of the stocks which concern you. Ki this is the result date. Also, ये पूरा list updated रहता है. जैसे जैसे stocks अपना result date announce करते हैं, we updated over here as well. So this is your result calendar at your fingertips. Second part is the release part. Release part बहुत अच्छा section है. ये आपको snapshot देता है जैसे जैसे stocks अपना result announce करते हैं. So अगर हम देखें जैसे कि आज HDFC लाइफ और HDFC एसेट मैनेजमेंट मार्केट आवर्स में अपना रिजल्ट अनाउंस किए थे, तो यहाँ पर हमने इमीडिएटली इसको अपडेट कर दिया था. और अगर हमें एट अ ग्लांस देखना है, सिंस इफ यू वांट टू कंपेयर इट ऑन क्वार्टर बेसिस, यू कैन जस्ट सिलेक्ट क्वार्टरली यहाँ से, एंड आप देख सकते हैं कि किस तरह से इन्होंने सेल्स, एबिटडा, नेट प्रॉफिट का इनका जो नंबर्स है. इसके बाद अगर आपको डिटेल रिजल्ट देखना है, यू कैन जस्ट क्लिक ओवर हियर और ये आपको एक डिटेल रिजल्ट पर ले जाएगा एंड यू कैन डू अ कंपेरेटिव एनालिसिस with the last 10 results as well. So यहाँ पर हमने एक snapshot दे रखा है कि at a glance अगर आपको देखना हो कि कैसा है, and फिर आप इस पर click कर जाकर detailed results देख सकते हैं. Let's move to FII DII. So FII DIIs are basically large institutions, and this and their participation in the market affects the movement on the of the market. अगर आपको और समझना है कि FII DIIs कौन है, अगेन वी हैव दिस इंफॉर्मेशन बॉक्स, यू कैन जस्ट रीड फ्रॉम हियर. ऑल्सो आप ये ब्लॉग भी रीड कर सकते हैं, तो जस्ट क्लिक ऑन दिस लिंक एंड ये आपको एक ब्लॉग के तरफ ले जाएगा एंड यू कैन सी दैट वी हैव प्रोवाइडेड डिटेल्ड एनालिसिस ऑफ हु द FII DIIs आर एंड वाई दैट डेटा इज इम्पोर्टेंट, और इस डेटा को आप कैसे यूज कर सकते हैं, ये भी हमने यहाँ पर डिटेल में आपको प्रोवाइड कर रखा है. So I would suggest कि just click over here and read it once. तो आपको एक understanding भी provide करता है ये. Okay. So understanding the data, ये जो data है ये end of the day update होता है and that is around I think after 7 or 8 PM. Since अभी update नहीं, since अभी end of the day data updation नहीं हुई है, इसलिए we will just start with the Friday's data. So as you can see for Friday cash market mein FIIs ne about 4000 crores ki buying ki thi, whereas DIIs ne about 1600 crores ki buying ki thi. So this is how they are looking at the data over here. Similarly agar aap ek derivatives trader hai, futures and options ka data bhi aapke liye important hota hai ki indices mein stocks mein futures and options mein FII DII kya kar rahe hain, that we have also provided. और हमने क्या किया है, FII इंडेक्स फ्यूचर्स का हमने पांचों इंडाइसेस का सेपरेटली आपको डेटा प्रोवाइड कर रखा है. तो अगर आप इंडिविजुअली देखना चाहते हैं तो फ्राइडे को आप देख सकते हैं कि निफ्टी बैंक में FIIs ने बाइंग की थी अबाउट 700 करोड़ की, बाकी सब इंडाइसेस में कुछ बहुत मेजर डेटा नहीं है. सिमिलरली अगर आपको इंडेक्स ऑप्शंस देखना है तो ऑन वन हैंड जहां पर इंडेक्स निफ्टी फ्यूचर्स में उन्होंने बाइंग की है, निफ्टी ऑप्शंस में उन्होंने सेलिंग की, अबाउट 7300 करोड़ की सेलिंग हुई है निफ्टी में. आई एम जस्ट एक्सप्लेनिंग द डेटा वंस एंड देन वी जस्ट आई विल शो यू अनदर वे ऑफ हाउ टू एनालाइज दिस. लास्टली वी हैव प्रोवाइडेड यू द FII स्टॉक फ्यूचर्स डेटा, यानी कि स्टॉक फ्यूचर्स में उन्होंने 6500 करोड़ की बाइंग की है. स्टॉक ऑप्शन द डेटा इज वेरी मार्जिनल. अगेन यू माइट बी वंडरिंग कि स्टॉक्स के नाम अगर हमें पता हो, दैट इज नॉट अवेलेबल, तो वो डेटा तो नहीं मिलेगा आपको कि कौन से स्टॉक्स में उन्होंने क्या पोजीशन क्रिएट किया, दैट डेटा इज नॉट अवेलेबल ओवर हियर. टू अंडरस्टैंड दिस व्हाट वी डू इज फ्यूचर्स ओआई पर हम क्लिक करेंगे, पार्टिसिपेंट्स में हम जाएंगे और व्हाट वी हैव डन इज हमने ये डेटा को आपको ग्राफिकली प्रेजेंट कर रखा है. ग्रीन कलर इंडिकेट्स कि नेट में बाइंग है, रेड कलर इंडिकेट्स कि नेट में शॉर्ट्स है, यानी कि नेट में सेल कर रखे, इन्होंने शॉर्ट पोजिशन क्रिएट कर रखे.
आप देख सकते हैं कि यहाँ पर लास्ट 3 मंथ्स का डेटा है FIIs का, इंडेक्स फ्यूचर्स का, एंड फ्रॉम अप्रैल इफ यू सी मोस्टली द FIIs वर नेट शॉर्ट ऑन इंडेक्स फ्यूचर्स. मई में भी वो नेट शॉर्ट्स थे, बट जून में आप देखो आफ्टर द इलेक्शन आउटकम केम, यानी कि 4 जून के बाद ग्रेजुअली उनका नेट शॉर्ट्स डिक्रीज हुआ. एंड आप देखिए 3rd week ऑफ जून से वो पॉजिटिव हो गए इंडियन मार्केट्स में. एंड आप देख सकते हैं कि कैसे एक फॉलो अप और स्ट्रॉन्ग बाइंग आकर दे आर नेट पॉजिटिव ऑन द इंडियन मार्केट्स. बिकॉज दिस फिगर इज इन ग्रीन, इट इंडिकेट्स दैट दे आर नेट लॉन्ग ऑन इंडेक्स फ्यूचर्स, और उन्होंने एक लॉन्ग पोजिशन क्रिएट कर रखा है, विच इंडिकेट्स कि वो इंडियन मार्केट्स को एक पॉजिटिव यू नो उनका सेंटिमेंट इज पॉजिटिव इन द इंडियन मार्केट्स. सो दिस डेटा बेसिकली हेल्प्स अस टू अंडरस्टैंड कि FIIDIA का सेंटिमेंट क्या है इंडियन मार्केट्स के तरफ, वो इंडियन मार्केट्स को कैसे देख रहे हैं. अगेन आप इनका डेटा इंडिविजुअली देखकर खाली डोंट क्रिएट अ ट्रेड, दिस इज जस्ट एन एडिशनल डेटा दैट हेल्प्स अस टू अंडरस्टैंड द ओवरऑल सेंटिमेंट्स ऑफ द मार्केट. क्योंकि इस मार्केट में खाली एक डेटा पॉइंट देखकर हम कभी भी ट्रेड नहीं करते, वी हैव टू सी अ लॉट ऑफ फैक्टर्स, वी हैव टू सी द सपोर्ट एंड द रेजिस्टेंस लेवल्स ऑल्सो, प्राइस इज वेरी इंपॉर्टेंट, बट दीज एडिशनल इन्फॉर्मेशन ऑल्सो हेल्प्स अस टू अंडरस्टैंड कि ब्रॉडली मार्केट किस तरह से बिहेव करना चाहिए. सो सिंस द FIIs आर ऑल्सो पॉजिटिव ऑन द इंडियन मार्केट्स, तो आप देख सकते हैं कि निफ्टी कितने अच्छे से अप ट्रेंड में है, क्रिएटिंग रिकॉर्ड हाईज कॉन्स्टेंटली, और FIIs का सपोर्ट होने से इट इज ऑल्सो लेंडिंग सपोर्ट, एंड बिकॉज ऑफ विच वो एक हायर लेवल पे सस्टेन भी कर रहा है. दिस इज वॉट आई एम कंक्लूडिंग फ्रॉम दिस डेटा. सिमिलरली आप DII का डेटा भी देख सकते हैं. सो इफ यू लुक एट DIIs, ऑन द अदर हैंड DIIs आर नेट शॉर्ट्स ऑन इंडेक्स फ्यूचर्स. मोहन जी, वाई आर FIIs ऑलवेज अगेंस्ट DIIs? दिस तो आई एम नॉट द राइट पर्सन टू आंसर दिस, बिकॉज एग्जैक्टली वो किस तरह से पोजिशन क्रिएट करते हैं दैट इज डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड, बट या द डेटा इज जनरली ऑपोजिट. आई अग्री, बट येस आई डोंट हैव एन आंसर टू योर क्वेश्चन, बिकॉज वॉट दे एग्जैक्टली डू इज डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड, बट ब्रॉडली वी हैव टू सी दैट पार्टिसिपेशन फ्रॉम द FIIs इज पॉजिटिव, दे आर वेरी पॉजिटिव ऑन द इंडियन मार्केट्स, एंड विच इज लेंडिंग सपोर्ट टू द बुलिश मोमेंटम ऑफ द मार्केट. सिमिलरली अगर आप स्टॉक्स में देखना चाहते हैं तो यू कैन सी कि FIIs आर अगेन नेट लॉन्ग ऑन स्टॉक्स, एंड DIIs आर ऑल्सो नेट शॉर्ट ऑन स्टॉक्स. ऑल्सो आई विल सजेस्ट कि एक दिन का डेटा मत देखे, यू हैव टू सी द ट्रेंड. सो कमिंग बैक टू इंडेक्स, इफ यू सी यू हैव टू सी द ट्रेंड कि ग्रेजुअली नेट शॉर्ट से ये नेट लॉन्ग्स में गए हैं, विच इंडिकेट्स कि इनिशियली दे वर नॉट वेरी पॉजिटिव ऑन द इंडियन मार्केट, बट नाउ दे हैव बिकम पॉजिटिव. अब आगे क्या होता है गिवन द बजट इज देयर नेक्स्ट वीक ऑन 23rd of July, रिजल्ट सीजन चल रहा है, सेप्टेम्बर में एक रेट कट की एक्सपेक्टेशन है. So these are again the external factors which will have an impact on the movement of the market. So again we have to see that how the FIIs manage their position, but so far they are positive. Sir, like I said, for particular stock it is not available that what they are exactly doing. Overall position is available. So overall stock futures mein they are net longs. That is what we have. मोहन जी, FIIs एंड DIIs, सो FIIs फॉलोड बाय द DIIs, दिस इज व्हाट द डेटा वी लुक एट, स्पेशली द FIIs, बिकॉज FIIs सिग्निफाई फॉरेन इनफ्लो ऑफ कैपिटल. तो अगर फॉरेन इनफ्लो ऑफ कैपिटल है, फॉरेन इंस्टीट्यूशंस आर इंटरेस्टेड एंड लुकिंग एट आर मार्केट इन अ पॉजिटिव वे, इट गिव्स मोर सपोर्ट टू द बुलिश मोमेंटम. सो मोर इंपॉर्टेंस इज गिवन टू द FII डेटा. Also, if you want to understand about these participants, I would suggest कि again आप ये blog को read करिए जो मैंने आप लोगों को दिखाया, and you can just read this information box as well. Similarly, if you are an options trader, तो आप options का data भी देख सकते हैं. Again, participants में जाइए. Index के call options में FIIs long है, but बहुत ज्यादा longs नहीं है as on Friday. आप इस पर क्लिक करके डेटा भी देख सकते हैं कि कितने लॉन्ग्स और कितने शॉर्ट हुए, बिकॉज दिस इज द नेट कॉन्ट्रैक्ट. सिमिलरली अगर आप पुट में देखो तो पुट्स में दे आर स्लाइटली शॉर्ट. सो ओवरऑल ऑप्शंस के थ्रू भी उन्होंने एक लॉन्ग पोजीशन ही क्रिएट कर रखा है, क्योंकि कॉल बाय कर रखी है एंड पुट्स को शॉर्ट कर रखा है. सो इंडिकेटिंग दैट दे आर वेरी बुलिश ऑन द इंडियन मार्केट्स. अपार्ट फ्रॉम दैट वी हैव दिस FIIDIA एक्टिविटी सेक्शन. यहाँ पर वी प्रोवाइड यू द डेटा फॉर द लास्ट 7 days.
So if you wish to analyze the data based on this format, then you can visit this section as well. Okay, let's move to the next topic, which is the IPO. IPO, we have created a separate section for IPO. Leena ji, net open contract is when you buy as well as you sell. Net position that is left is the net open contract. So FIIs are buying as well as they are selling, but overall they are net longs on index futures or say on stock futures. That is the net open contract. Repeat option data. Okay. So just go to options OI. Participants mein jaiye. Index call options mein, if you can see, again this data is green. It means ki wo net long hai, yani ki call buy kar rakhe hain. और अगर हम पुट पर क्लिक करते हैं तो ये रेड कलर है, यानी कि उन्होंने पुट शॉर्ट कर रखा है. सो इफ यू अंडरस्टैंड कॉल्स एंड पुट्स, यू विल अंडरस्टैंड दैट व्हेन यू बाय अ कॉल, इट मींस यू आर क्रिएटिंग अ लॉन्ग ट्रेड, यानी कि आप पॉजिटिव एक्सपेक्ट करें, अपसाइड एक्सपेक्ट कर रहे. एंड इफ यू आर शॉर्टिंग अ पुट, इफ यू आर सेलिंग अ पुट, दैट ऑल्सो इंडिकेट्स दैट यू आर एक्सपेक्टिंग अपसाइड. दैट इज वाई आई सेड कि ये इंडेक्स ऑप्शन के थ्रू भी लॉन्ग पोजिशन ही क्रिएट कर रहे हैं. Okay, moving to IPO. IPO is a very detailed section that we have created. So under the ongoing section, ये आपको बताते हैं कि कौन-कौन से companies के IPO अभी available है for subscription. And if you see, we have highlighted the stocks or the companies which are SME, यानी कि small and medium enterprise companies है ये. These companies have high return potential, but they also come with high risk. So as of now, only the SME companies are available for subscription, and you can see that we have also provided the open and close date. So, जैसे आज Tunval E Motors Limited has opened. It has opened today and will be available for subscription until 18th of July. और आप देख सकते हैं कि कई सारी companies कल उनके last date है apply करने के. Similarly, Sahaj Solar today was the last date to apply for this IPO. So ongoing section tells you about the available IPOs. Also, अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो यू कैन रीड मोर अबाउट दिस कंपनी. तो दिस इज द ओवरव्यू सेक्शन जो आपको कंपनी का वेबसाइट में आप विजिट करके देख सकते हैं कि ये कंपनी क्या करती है. ऑब्जेक्टिव टेल्स यू कि ये कंपनी क्यों मार्केट से पैसा उठाना चाहती है, वाई दिस कंपनी इज कमिंग अप विद द आईपीओ. सो अगेन, इफ यू विश टू रीड द प्रोस्पेक्टस, यू कैन जस्ट क्लिक ओवर हियर एंड इट विल हेल्प यू टू डाउनलोड द प्रोस्पेक्टस एंड यू कैन रीड दैट. Also, we have provided a snapshot of why this company is, you know, wanting to raise funds. Similarly, you can know about the promoters and their holding as well. So, this is about the ongoing section. The upcoming section tells you आने वाले time पर कौन-कौन से IPOs आपके लिए available होंगे. So, as and when any new IPO is announced, this is updated in this upcoming section. So, if you can see, two SME companies are coming up with an IPO. SAR Televenture is coming with an FPO, and Sandstar Limited is an IPO which will be opening on 19th of July. So, if you are interested in any of these stocks, you can just take note of it. Again, you can read about the objective where you can access the prospectus, promoters. क्योंकि देखिए, जब भी हम किसी कंपनी में पैसा लगाते हैं, it is important that we should know कि वो कंपनी क्या करती है and if we should put our money in that company or not. उसके लिए इट इज इम्पॉर्टेंट कि आप रिसर्च करो. खुद का एक सेल्फ रिसर्च भी करना इम्पॉर्टेंट है. दैट इज वाई वी प्रोवाइड यू ऑल द इन्फॉर्मेशन, ताकि आप एक सेल्फ रिसर्च करके एक सेल्फ डिसीजन आप खुद का भी ले सकते हैं. एंड इट ऑल्सो हेल्प्स यू टू अंडरस्टैंड वॉट द यू नो कंपनी इज डूइंग एंड वेर यू आर पुटिंग योर मनी इन टू. द लास्ट पार्ट इज द लिस्टेड पार्ट. दिस हेल्प्स यू टू एनालाइज अबाउट द हाउ द रिसेंटली लिस्टेड आईपीओज आर डूइंग. So if you can see Bansal Wires, for example, and Emcure Pharma, these were the two major IPOs that had was recently listed on 10th of July. And you can see that how they are doing based on their issue price as well as based on their listed price. So agar hum listed price se dekhe to Bansal Wires is at break even. Emcure Pharma is giving you a small return of about say 3%. So listed section helps you to understand and analyze कि रिसेंटली लिस्टेड आईपीओ कैसा कर रहे हैं. अजय सर, वी आर नॉट डिस्कसिंग अबाउट डेरिवेटिव्स इन दिस सेशन टुडे. सो दिस इज जस्ट अ डिटेल ऑफ अंडरस्टैंडिंग द एफआईआई डीआईआई एक्टिविटी.
So if you have a question related to FII-DIA, then maybe you can just post your query over here, because derivatives is a vast and a complex topic which cannot be covered today. Prathamesh ji, the grey market premium data is not available. You can just see how far the issue has been subscribed. That data, whenever it is updated, we update it over here as well. So yeah, that is there. Leena ji, please ask questions related to today's topic. We are not discussing PCR, so I am not covering that. Difference between SME and FPO. SME are small and medium enterprises that I've already explained. If you want to know more about it, we have this SME zone over here. So you can just visit this and read this blog as well. So since I'm not covering this topic today, but you can just go and read this. FPO is basically a follow-on public offer. So this is when a listed company, which is already, you know, listed in the exchange, issues more shares after an IPO. So it is like a secondary, offering done by the company. Yes, Ajay ji, we have a lot of videos on derivatives. Swati ji, how can we just share the videos with Ajay ji? Can you just help me? Yeah, sure. Yes, Anil ji, I'm coming to watch list. Just wait for some time. I'll just come. Also, Swati ji, can you just post the session calendar over here, because a user is asking regarding the scans topic. Okay, one more thing regarding IPO is that our research team creates IPO notes. But again, that is not done for all the companies. It is done for few of the companies. If you just scroll down, aap ye premium edge reports dekh sakte hain. यहाँ पर देर इज दिस आईपीओ नोट. आईपीओ नोट क्या है? दिस इज अ रिसर्च दैट वी डू ऑन द कंपनी दैट इज कमिंग अप विद एन आईपीओ. तो जैसे कि अगर हम बंसल वायर्स में जाए, लास्ट हमने बंसल वायर्स और एमक्योर फार्मा का आईपीओ नोट बनाया था. तो व्हाट वी डू इज, यहाँ पर हमने एक स्नैपशॉट दिया कि ये कंपनी क्या करती है. वी हैव ऑल्सो गिवन यू अ रेटिंग्स मीटर. सो एज पर आर एनालिसिस, दिस इज अ गुड कंपनी. Sometimes we give a rating of average if we feel that the company is an average company. And we also provide you with the sector and industry of the company. Agar aap is view report par jayenge, to it takes you to this detailed report jahan par hum is company ke bare mein pura aapko batate hain. Peer to peer analysis karte hain, sector overview karte hain, so that it helps you to understand ki inke competitors kaun hain, inka ye sector ke hisab se kaisa kar rahe hain. What is the future of the sector? So it helps you to make a decision ki if you should at all put your money in that company or not. But again, this is not done for all the companies. Ye kuch kuch companies ke liye hi hota hai. Aur agar aapko dekhna hai ki aap kaise access karte ho, I'll just show it to you again. There are two ways. You can just scroll down. Premium edge reports mein jaiye and IPO notes par click kar sakte. Second is under premium analytics. We have this edge report section. Just click over here. From the drop down, just select IPO notes. And ये सारे IPO notes जो previously हमारी team ने prepare किया था available है. और अगर कोई भी नया हम prepare करेंगे तो that will also be uploaded and updated over here. So yes. Okay. Let's move to the other topic, that is my portfolio and my watch list. So from the my stockage section, there are two things that I would like to discuss. एक है माई पोर्टफोलियो. माई पोर्टफोलियो क्या है? अगर आप अपना पोर्टफोलियो किसी ब्रोकर के साथ आपका है, वी सजेस्ट कि आप अपना पोर्टफोलियो को यहां पर इंपोर्ट करिए, सो दैट इट हेल्प्स यू टू मेक यूज ऑफ स्टॉकेज एट इट्स फुल बेनिफिट. तो अगर आपको अपने पोर्टफोलियो स्टॉक्स को एनालाइज करना है, तो इंस्टेड ऑफ सर्चिंग फॉर अ स्टॉक, आप अपने पोर्टफोलियो को ही यहां पर इम्पोर्ट कर सकते हैं. हाउ कैन यू डू दैट? यू हैव टू गिव अन, सो जस्ट वन सेकेंड. तो आप माई पोर्टफोलियो में जाइए, ठीक है? क्लिक ऑन पोर्टफोलियोज, क्लिक ऑन दिस प्लस साइन, या फिर आप यहां से ऐड भी कर सकते हैं.
तो उसके बाद इट विल आस्क यू टू गिव अ नेम. सो जस्ट लेट्स गिव अ नेम. सी आई एम जस्ट गिविंग एन आर्बिट्री नेम ओवर हियर. क्लिक ऑन ऐड. उसके बाद ये आपको ऑप्शंस दे रहे हैं. देर इज वन ऑप्शन ऑफ ब्रोकर कनेक्ट. अगर आपका अकाउंट जीरोधा, एंजल वन या अपस्टॉक के साथ है, देन आप अपना पोर्टफोलियो को डायरेक्टली इंपोर्ट कर सकते हैं. जस्ट सिलेक्ट द ब्रोकर एंड फॉलो द स्टेप्स. एंड इफ यू हैव एनी इशू, यू कैन कॉन्टेक्ट आवर कस्टमर डिलाइट टीम. सो इट बिकम्स वेरी इजी इफ यू हैव योर अकाउंट विद दीज थ्री ब्रोकर्स. बट अगर आपका अकाउंट किसी फोर्थ ब्रोकर के साथ है विच इज नॉट लिस्टेड ओवर हियर, देन यू हैव टू चूज द अदर टू ऑप्शंस. व्हाट आर द अदर टू ऑप्शंस? सेकेंड इज द सीएसवी अपलोड. सीएसवी अपलोड इज बेसिकली एन एक्सेल शीट दैट यू कैन अपलोड फ्रॉम योर कंप्यूटर. सो द फॉर्मैट इज ऑल्सो गिवन ओवर हियर. जस्ट क्लिक ओवर हियर एंड इट विल टेल यू कि कौन से फॉर्मैट में आपको एक्सेल शीट बनाना है. एंड देन आप उसको एक्सेल शीट में अपना पोर्टफोलियो को बनाकर आप यहाँ पर इम्पोर्ट कर सकते हैं. थर्ड ऑप्शन इज द मैनुअल एंट्री. सो लेट मी जस्ट शो यू कि मैनुअल एंट्री से आप कैसे अपना पोर्टफोलियो इम्पोर्ट कर सकते हैं. सो से फॉर एग्जाम्पल, मेरे पास ओरेकल फाइनेंशियल सर्विसेज है इन माई पोर्टफोलियो फॉर एग्जाम्पल. सो आई विल जस्ट टाइप द नेम ऑफ द स्टॉक. मैंने इसको सिलेक्ट किया एंड से आई एम होल्डिंग 10 शेयर्स. एंड मान लीजिए मैंने इसको 10,500 के प्राइस में लिया था. मैंने अपना प्राइस यहाँ पर एड कर दिया. The value has been automatically calculated. Now, since I want to add more stocks, I will check this box, add another stock, and then click on save. अगर मैंने उसको check नहीं किया तो ये box बंद हो जाएगा और आपको वापस खोलना होगा. So, suppose the next stock that I have is State Bank of India. And for example, I'm holding 250 shares, and my buy price is suppose 755. The value is calculated. I'll click on save. Then I have Tata Motors. This is just a hypothetical example that I'm giving you. Say suppose I have 100 shares and इसको मैंने लिया था 900 के प्राइस में. ठीक है, मैंने ये तीन स्टॉक्स ऐड किया, मुझे और नहीं ऐड करना फॉर एग्जाम्पल. तो मैंने इस बॉक्स को अनचेक किया. आई क्लिक ऑन सेव और आप देखिए कि ये बॉक्स बंद हो गया. एंड दिस इज माई पोर्टफोलियो दैट आई हैव क्रिएटेड. तो अभी आप देखिए यहाँ पर स्टॉक्स पर आप क्लिक करेंगे तो ये बता देगा कि कौन कौन सा स्टॉक्स हमने ऐड किया है. नाउ सपोज यू वांट टू डिलीट अ पर्टिकुलर स्टॉक, यू कैन जस्ट क्लिक ऑन दिस रेड बटन. इट विल गिव यू द ऑप्शन टू डिलीट. आप ओके करेंगे तो ये डिलीट हो जाएगा. सिमिलरली अगर आपने कुछ चेंजेस किए हैं, यानी कि और क्वांटिटी ऐड किया है या आपने कुछ क्वांटिटी, पार्शियल क्वांटिटी सेल किया है, देन यू कैन जस्ट क्लिक ऑन दिस स्मॉल बॉक्स बिसाइड द रेड बॉक्स एंड आप इससे एडिट कर सकते हैं. तो अगर आपको ऐड करना है तो आप अपना ऐड क्वांटिटी कर सकते हैं. अगर आपको कुछ आपने सेल किया है तो आपने यहाँ पे सेल क्वांटिटी ऐड करके सेव कर सकते हैं एंड योर अपडेटेड क्वांटिटी विल बी अपडेटेड ओवर हियर. सिमिलरली इफ यू हैव परचेज्ड अ न्यू स्टॉक एंड यू वांट टू ऐड इट टू योर पोर्टफोलियो, क्लिक ऑन दिस ऐड बटन. सिमिलरली जस्ट गो टू मैनुअल एंट्री एंड से सपोज आज फॉर एग्जाम्पल मैंने HDFC बैंक लिया, जस्ट एन एग्जाम्पल. एंड से आई परचेज इट एट दिस प्राइस एंड आई परचेज 50 शेयर्स. So I will just add it, click on save and आप देख सकते हैं कि मेरा एक और स्टॉक यहाँ पर एड हो गया. म्यूचुअल फंड्स अगर आप ओन करते हैं एंड इफ यू विश टू इम्पोर्ट डाटा एज वेल, वो भी आप कर सकते हैं. म्यूचुअल फंड सेक्शन में जाइए, क्लिक ऑन एड एंड सिमिलरली एक एक्सेल फाइल या फिर मैनुअल एंट्री करके आप उसको भी एड कर सकते हैं यहाँ पर. एज इनसाइट्स, आपको कोई भी आपका जो पोर्टफोलियो स्टॉक है उसमें अगर कोई इनसाइट आया है सो वो आपको एज इनसाइट से पता चलता है. सो इंस्टेड ऑफ गोइंग एंड लुकिंग एट ऑल दी आइकन्स एंड लुकिंग फॉर योर स्टॉक, अगर आप अपना पोर्टफोलियो यहाँ पर इम्पोर्ट करते हैं तो उससे आपको सिर्फ पोर्टफोलियो स्टॉक्स से रिलेटेड जो भी आपको एनालिसिस करना है वो आप यहाँ पे इजिली कर सकते हैं. तो अगर मुझे सिर्फ देखना है कि मेरे पोर्टफोलियो स्टॉक्स में क्या इनसाइट्स है, आई विल इम्पोर्ट इट ओवर एंड मैं देख सकती हूँ कि जैसे OFSS के लिए ये एक स्टॉक टू ट्रेड स्ट्रेटेजी में आया है, ये इसका RSI इज एंटरिंग द ओवरबॉट जोन, सो ऑन एंड सो फोर्थ. सो इट इज हेल्पिंग मी टू अंडरस्टैंड कि मेरा स्टॉक किधर है. सेक्टर एलोकेशन मुझे बताता है कि मेरा पोर्टफोलियो कितना डाइवर्सिफाइड है. सो इट इज टेलिंग मी कि तीन सेक्टर से मैंने अपना स्टॉक्स ऐड कर रखा है एंड दिस इज हाउ डाइवर्सिफाइड इट इज शोइंग एज ऑफ नाउ. सिमिलरली डिलीवरीज देखना हो, टेक्निकली एनालाइज करना है तो हम वो भी कर सकते हैं, टेक्निकल्स में जा सकते हैं. से फॉर एग्जाम्पल मुझे देखना है कि ऑल टाइम हाई प्राइस से मेरे पोर्टफोलियो स्टॉक्स कितने दूर है,
तो मैंने ऑल टाइम हाई सिलेक्ट किया, यहाँ पर क्लिक किया तो इट इज शोइंग की HDFC बैंक 1794 है ऑल टाइम हाई प्राइस एंड करेंटली इट इज 1622. सो यू कैन जस्ट कैलकुलेट कि कितना दूर है. और एकल अगर आप देखो इज ट्रेडिंग एट लाइफ हाईज, तो हैज क्रिएटेड फ्रेश लाइफ हाईज टूडे. सो अगेन दिस इज अनदर हाईलाइटिंग दैट दिस इज वन ऑफ द स्ट्रॉन्गेस्ट स्टॉक्स फ्रॉम माई पोर्टफोलियो. तो इसी तरह आप टेक्निकली एनालाइज कर सकते हैं. अगर आपके स्टॉक में रिसेंटली कोई चार्ट पैटर्न बना है तो वो इधर आ जाएगा, और पास्ट का आपको देखना है जस्ट क्लिक ऑन पास्ट एंड इट विल बी अवेलेबल ओवर हियर. सो जैसे टाटा मोटर्स अगर हम देखें तो 13 मई को इसमें एक डबल टॉप पैटर्न हुआ था, और आप इस पर क्लिक करके यू कैन जस्ट सी द चार्ट एज वेल एंड हाउ द स्टॉक हैज मूव्ड आफ्टर द पैटर्न. स्कैन्स, अगर हमें देखना है कि हमारे पोर्टफोलियो स्टॉक्स कौन कौन से स्कैन्स को फुलफिल करते हैं, सो टेक्निकली हम ऑल स्कैन्स पर क्लिक करेंगे तो ये सारे स्कैन्स का नाम यहाँ पर आपको दिख रहा है. यू कैन जस्ट क्लिक ओवर हियर एंड जस्ट इट विल टेक यू टू द नेम ऑफ द स्टॉक एंड जहाँ पर स्कैन्स के नाम भी अवेलेबल है. सिमिलरली मुझे फंडामेंटली देखना है तो अगेन ऑल स्कैन्स पे जाऊंगी एंड जस्ट क्लिक ओवर हियर, और ये आपको स्कैन्स का नाम यहाँ पर प्रोवाइड है कि ये सारे स्कैन्स में ये स्टॉक अभी अवेलेबल है. जैसे जैसे कोई एज रिपोर्ट में अगर ये अवेलेबल है या फिर इनका जब कॉन कॉल आएगा, जब ये रिजल्ट्स डिक्लेयर करते हैं तो इनकी जो भी अर्निंग्स की कॉन कॉल होंगी तो वो भी हम यहाँ पर अपडेट करते हैं. जैसे कि आप देख सकते हो कि मई में जब इनका रिजल्ट आया था SBI और टाटा मोटर्स का, सो दैट वॉज ऑल्सो अपडेटेड. सो यू कैन सी द एज रिपोर्ट फ्रॉम हियर. इफ देर इज एनी न्यूज दैट कैन ऑल्सो बी सीन. तो अगर आपको सारे न्यूज में इंटरेस्ट नहीं है, सिर्फ अपने पोर्टफोलियो न्यूज को आपको देखना है, देन यू कैन जस्ट कम ओवर हियर एंड जस्ट सी. So why we have created this my stock at section is if you're not interested in looking and finding for your stocks, you can just create your own portfolio over here and then you can just do an analysis of your portfolio. Similarly, corporate actions, जैसे कि मैंने आपको corporate actions calendar दिखाया, वहां पर you had to look for your stocks. अगर आप portfolio stocks को यहाँ पर import करते हैं तो यहाँ पर आपको similarly बता देगा कि corporate actions कौन कौन से है. सिंस मेरे पोर्टफोलियो स्टॉक्स में एक भी कॉर्पोरेट एक्शंस नहीं है, दैट इज व्हाई इट इज शोइंग निल. सो इफ देर इज अ बल्क और अ ब्लॉक डील इन माय सेफ, सी इफ यू कैन सी 26 अप्रैल को OFS में एक ब्लॉक डील हुआ था, तो दैट इज ऑल्सो अपडेटेड ओवर हियर. सो दिस इज अ वेरी गुड फीचर. आई वुड रिक्वेस्ट कि आप लोग अपना पोर्टफोलियो इम्पोर्ट करो. सिमिलर टू पोर्टफोलियो इज वॉच लिस्ट. डिफरेंस क्या है, जो स्टॉक्स अगर हम ओन नहीं करते बट इज ऑन आर रेडार, ये हम अपने वॉचलिस्ट में डालना चाहते हैं एंड एनालिसिस करना चाहते हैं, अगेन आप अपना वॉचलिस्ट क्रिएट करिए यहाँ पर एंड यू कैन डू द एनालिसिस. हाउ कैन यू डू इट, गो टू माय वॉचलिस्ट, या फिर आप ऐड कर सकते हैं यहां से या क्लिक कर सकते हैं प्लस साइन पे, अगेन जस्ट गिव अ नेम एंड ऐड. तो ये देखिए मैंने ये नाम दिया, यहाँ पर ये वॉचलिस्ट मेरा ऐड हो गया. नाउ आई नीड टू ऐड द स्टॉक्स, तो ऐड स्टॉक्स पर क्लिक किया. अगेन से सपोज आई वॉन्ट टू पुट पेटीएम, जस्ट एन एग्जाम्पल, इन माई वॉच लिस्ट आई विल जस्ट टाइप द नेम, क्लिक ऑन द स्टार बटन, देन से ग्रासिम, सपोज आई वॉन्ट टू एड इट टू माई वॉच लिस्ट, टाइप द नेम, जस्ट क्लिक ओवर हियर. सो इफ यू कैन जस्ट सी कि मैंने स्टॉक्स ऐसे आप एड कर सकते हो. एंड बाकी जो ऊपर के टैब्स है, दिस इज सिमिलर टू वॉच लिस्ट, सो आई एम नॉट रिपीटिंग दैट, इट इज सिमिलर टू द पोर्टफोलियो टैब्स, ऑल द टैब्स आर जस्ट सिमिलर. So this is how you can add stocks in your watch list. Also, अगर आपको कोई watch list delete करना है तो you can just click on this delete button और click हो सकता है, या आपको कुछ manage करना है तो आप यहाँ पर click करेंगे and you can just make this watch list as your default watch list as well. So this is how you can create your watch list as well. Sir, if you can see over here, you can create a maximum of 50 watch list with 50 stocks in each section. So you can create 50 watch lists. And agar hum portfolio mein jaye, so over here, you can create up to 10 portfolios. So yes, I think that answers your question. Sir, default watch list can be your main watch list that whenever you open, you just get to open the default watch list. And other watch lists is maybe you can have different criteria, say a techno funda watch list, a technical watch list, a fundamental watch list. So you can have that is your choice. This is up to your sole discretion. Sir, for PPT of chart pattern regarding the session, Swati Di will guide you. Just
wait for some time. अश्वनी जी, लाइक आई सेड कि वी डू नॉट क्रिएट आईपीओ नोट्स फॉर ऑल दी कंपनीज, एंड आई थिंक अभी तक एसएमई का स्टॉक्स का हमने नहीं क्रिएट किया है, बट वी आर टेकिंग नोट ऑफ योर सजेशन एंड आई विल कन्वे टू द रेलिवेंट टीम. सर, लाइक आई सेड, टुडे इज नॉट द सेशन फॉर स्कैन्स एंड सेक्टर रोटेशन. आई थिंक स्वाति दी हैज ऑलरेडी पोस्टेड द कैलेंडर. यू कैन ज्वाइन ऑन द डे व्हेन दीज टॉपिक्स आर डिस्कस्ड. धार्मिक जी, लाइक आई सेड, यू कैन जस्ट क्रिएट अ न्यू वॉच लिस्ट, नेम इट एज से फॉर एग्जाम्पल स्कैंड स्टॉक्स जो आपको करना है, एंड जैसे मैंने आपको दिखाया आप अपना स्टॉक्स ऐड कर सकते हैं. सो जस्ट गो टू माई वॉच लिस्ट, क्रिएट गिव अ नेम एंड देन जस्ट ऐड इन द स्टॉक्स. सर, इन वन पोर्टफोलियो आई थिंक 250 स्टॉक्स आर अलाउड, इफ यू कैन जस्ट रीड फ्रॉम योर. यस, 250 स्टॉक्स आर अलाउड इन वन पोर्टफोलियो. स्वाति दी, कैन यू प्लीज शेयर द सेशन कैलेंडर अगेन? आई थिंक अ यूजर इज हैविंग डिफिकल्टी. और आई विल जस्ट गिव मी या यूजर बाय द नेम एल जे, आई थिंक ही इज हैविंग सम डिफिकल्टी. आई विल जस्ट ट्राई टू शेयर माय स्क्रीन फॉर अ सेकंड यू नो जस्ट टू शो अप एवरीवन एंड आई थिंक इट आई एम ऑलमोस्ट डन. आई एम जस्ट ऑलमोस्ट डन, जस्ट गिव मी फाइव ओके नो मिनट्स. आई प्रॉब्लम नो मिस्टेक. प्रॉब्लम No, sir, this is not my portfolio. This is just, if you can see, these are all test portfolios. This is just an example that I have done. This is not my portfolio. Sir, Upstock ko link karne mein koi charges nahi hai because you are just importing your portfolio. Swati, I think I'm right. There are no charges, right? Absolutely no charges. Yeah. Again, Mohanji, we have not discussing these topics today. So you can just join back again when these topics are covered. No, sir, Paytm money is not available. You will have to add it manually. Okay, Swati Di, you can take over. Thank you, everyone. Okay, everyone. So I will just switch to my screen. So the very, very, very common question which is being asked today is that, you know, if you all do not have a clarity of the agenda. So let me click on an image where we talk about, you know, what we're going to cover from Monday to Saturday. All right. So let's say, for example, if any of you, let's say Leena ji, if she comes on every Monday, she will get to watch and she will see the topics is related to what it is mentioned on Monday. If Leena ji comes on, let's say on a Saturday, it will be always chart pad. I hope this is clear to all of you. So you can take a picture, a small picture of this. And, you know, if you wanted to save this, you can save that. Chart pattern PPT. So what you can do, one thing is, can you just drop a email to support@stockage.com? We will share the updated PPT, which Mr. Amar Ali have taken on last Saturday. We will share with you that. Okay. All right. Okay. So I hope you all have got the clarity that what are we going to cover today. Okay. So now let me just go to web.stockage.com. So this is the platform. I hope you all have seen that yahan par aapko update karne pe try new version aata hai. So you all should definitely try the new look, that is the beta look, which we have launched recently. This is something very great feature. If you would wish to, you can just switch and share your feedback also if you think that, you know, this is a great thing. How to see this recording and everything, Ankur ji, I will explain everyone. But before that, I would like to raise a poll. I would like to understand something from each one of you. I hope the poll is visible on your screen. Mujhe aap sab please bataye
कि आप में से कितने लोग हैं जिनके लिए ये आज का सेशन फर्स्ट टाइम सेशन है, या फिर आपने पहले भी बहुत बार ये सारे सेशन अटेंड किए हैं. तो इससे क्या होगा ना, आई विल बी एबल टू अंडरस्टैंड यू ऑल एज एन इंडिविजुअली प्रॉपरली एंड अ बेटर वे. So I will hold this poll for another 10 seconds to get the response. I would request everyone to please kindly participate. Okay, all right. So here I will end my poll for everyone, and let me just share the report also. So I could see that, as you all see that, you know, 46% of you are here who are attending this session as a first time, and 23% of people are repeating this session. That is so amazing, so nice, and so great that you all are. One second, share the result. Yeah. So that glad we are glad that, you know, that you are attending this sessions repeatedly, because I believe ki aapko कुछ ना कुछ नया सेशन जरूर सीखने को हमारे सेशन से मिल रहा होगा. ओके ओके, थैंक यू लीना जी. ऑल राइट रितु जी, थर्ड टाइम, दैट्स अमेजिंग. ऑल राइट, चलिए, नो वरीज. सो क्या मैं आप सबके परमिशन के साथ, कैन आई टीच यू ऑल स्टॉक इट सोशल? मैं थोड़ा धीरे जाऊंगी विद अ स्लो स्पेस. मेरी कोशिश ये रहेगी कि मैं जो भी आपको समझाने की कोशिश करूं, you all should understand properly. If you have any question, please mujhe question panel pe puchenge. I will definitely help you. Okay? So Atul ji, Mangesh ji, everyone is already there. So I will start. Yes. All right. Thank you, Shivaji. All right. So very simple thing. Sir, you all have to understand the very, very common thing, very simple thing is ki aapne stockage ka kya subscription liya hai. अगर आपने प्रीमियम लिया है, या आप प्रो लिए हो, या फिर इफ यू हैव टेकन स्टॉकेज क्लब सब्सक्रिप्शन, वन थिंग यू ऑल हैव टू अंडरस्टैंड दैट यू शुड हैव टू एप्लीकेशन डाउनलोडेड इन योर फोन फॉर श्योर. वन इज स्टॉकेज ऐप, अनदर इज स्टॉकेज सोशल ऐप. कैन आई नो समवन हु आर प्रेजेंट हियर, ऑल ऑफ यू, आउट ऑफ यू, हाउ मेनी ऑफ यू हैव डू नॉट हैव बोथ द एप्लीकेशन डाउनलोडेड? अगर आपके पास दो एप्लीकेशन ये दोनों नहीं है, तो आप लिखेंगे मी, सो दैट आई कैन अंडरस्टैंड कि आपने पहला स्टेप नहीं लिया है. दैट मींस यू शुड डेफिनेटली हैव टू एप्लीकेशन डाउनलोडेड इन योर ऐप. समीर जी, एज यू सेड, यू आर नॉट अवेयर अबाउट सोशल ऐप, तो आई कंसिडर दैट यू हैव नॉट डाउनलोडेड सोशल ऐप. सो समीर जी, आफ्टर माई सेशन यू हैव टू प्रोमिस मी दैट यू हैव टू डाउनलोड टू एप्लीकेशन इन योर फोन. वन इज स्टॉकेज ऐप, another is stockage social. Another, any other person is there yahan pe present hai who have not downloaded, so please write an email, otherwise I will consider everyone are using stockage social app too. Okay, Girish ji, you also have to promise that after my session you have to download the application of stockage social. Anil ji, you too. Okay, ab chaliye hum aage badhte hain. Okay, so how do I switch to Stockage Social app? Atul ji, please, you also download. So this 9 dot you see on the top right, mera naam hai Swati. So my first initial is mentioned S. Uske baju mein aapko 9 dots dikhega. You have to click on this 9 dot and you will land up to Stockage Social platform. So Stockage Social jo platform hai, it is something like this which will be visible to you. Ab aap sabka dhyan, everyone's I need to be on my screen. अब मैं चैट बॉक्स नहीं देखूंगी, बिकॉज अब मैं आपको सिखाऊंगी, कुछ चीजें समझाऊंगी. सो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप सबका ध्यान मेरे स्क्रीन पे होना चाहिए. ओके, नाउ आई एम श्योर आपको पता होगा, यू ऑल नो दैट विच प्लान हैव यू टेकन, कि आपने प्रीमियम लिया है, या प्रो लिया है, या क्लब लिया है. सो यहाँ पर आपको डिफरेंट क्लब ग्रुप दिखेंगे. यू कैन सी मल्टीपल क्लब ग्रुप्स अवेलेबल हियर. Please remember that for the premium and the pro user, you have only one club is available, which is called P2P learning group. Okay, that is P2P learning, yani ki peer learning group. So I will click on this and you can see that 33,000 plus people are connected here and they are a part of here. So P2P is available to all the subscribed people.
For the premium user, pro user, club user, everyone can access, but the premium and pro user cannot access any other club which is given here. Okay. So can I have anyone's name here? Jinhone premium ya pro liya hai, not club. Can anyone just help me to understand here so that I can take your name as an example to explain you? Okay. So Abhishek ji, I consider you that you have taken a premium or pro, any of this. Okay, great. Thank you, everyone. Anil ji, thank you, everyone, for the response. So what is there for you? Okay. So agar aap premium and pro user hai, to aap apne peer se yahan par bahut cheezein seekh sakte hain. Yahan pe bahut sare informations hum aapke liye post karte hain, which is relevant to which you can go through, and that can help you in terms of understanding and gaining knowledge. अब मान लीजिए कि आप हमेशा देखोगे कि देयर इज सम पर्सनालिटी लाइक सतीश कुमार नंदा हु इज अ क्लब मेंबर बट ही इज ट्राइंग टू हेल्प ऑल द पीयर हियर इन द ग्रुप सो इफ ही हैज पोस्टेड एनीथिंग एंड इफ यू वांट टू आस्क एनी क्वेश्चन आप उनके कमेंट सेक्शन पे क्लिक करके आप उनसे कुछ पूछ सकते हैं सो सतीश जी इज व्हाट इज अ क्लब यूजर अ नॉर्मल क्लब सब्सक्रिप्शन उन्होंने लिया है But he is trying to help all the P2P people who are connected, यानी कि 33,000 लोगों को वो help करने की कोशिश कर रहे हैं. In fact, if you are a someone who are having good knowledge, be it premium, pro and club user, आप भी अपने learning को यहाँ पर share कर सकते हैं under P2P learning group. Please remember, हम आपके सवाल का जवाब नहीं देते हैं, जैसे कि मान लीजिए कि इफ यू आर आस्किंग एनी क्वेश्चन पर्टेनिंग टू एनी पर्टिकुलर स्टॉक सो वी विल नॉट बी एबल टू आंसर यू बिकॉज दिस इज जस्ट अ कनेक्टिंग प्लेटफॉर्म जहां पर हम एक दूसरे आप सबको एक साथ में कनेक्ट कर रहे हैं राइट सो दिस इज अ वेरी ब्यूटिफुल फीचर वेयर यू कैन गेट कनेक्टेड सर अंडर द पी टू पी ग्रुप देर इज नो वन वेरीफाइड दिस 33,000 प्लस मेंबर्स आर जस्ट लाइक यू जस्ट लाइक मी एज एन इंडिविजुअल तो हम लोग जैसे एक जैसे है यहाँ पर और जैसे हम लोग मार्केट में पार्टिसिपेट कर रहे हैं आपको उसी तरीके का स्पेसिफिक ऑडियंस आपको यहाँ पे मिल रहा है जिनके साथ आप कनेक्ट हो सकते हैं आप अपना रिलेशनशिप डेवलप कर सकते हैं दे आर नॉट वेरीफाइड ओके ऑल्सो सर आई वुड लाइक टू टेल यू समथिंग दैट इफ आई स्क्रोल अप लिटिल बिट इफ आई गो टू डिस्कवर ओके जब मैं डिस्कवर में जा रही हूँ मैं थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन कर रही हूँ एंड यू विल सी देयर आर डोमेन एक्सपर्ट जिनके पास येलो टिक है आप इन्हें फॉलो तो नहीं कर सकते बट यस ये सारे जो येलो टिक हैं दे आर नॉट नेसेसरी टू बी अ सेबी रजिस्टर्ड और दे आर नॉट नेसेसरी टू बी अ आर ए क्वालिफाइड बट कुछ कुछ लोग हैं जो यहाँ पर स्टॉक रिकमेंडेशन देते हैं कहाँ पर देते हैं नॉट रिकमेंडेशन बट दे शेयर द स्टॉक आइडियाज अंडर द पी टू पी ग्रुप This yellow person. So, अगर मान लीजिए शिव सिंह अगर आपको कुछ स्टॉक आइडियाज दे रहे हैं पी टू पी ग्रुप में तो यानी कि डेफिनेटली ही इज अ सेबी रजिस्टर्ड और जो नहीं दे रहे हैं दे आर नॉट अ सेबी रजिस्टर्ड हम इनके ट्रेड कॉल्स के बारे में कोई लॉग क्रिएट नहीं करते हैं दे आर द वन हु आर हेल्पिंग यू टू टेक देयर आइडियाज तो जैसे कि शिव जी ने शिव सिंह इज अ येलो पिक ही मस्ट हैव पोस्टेड अबाउट दिस केल्टन टेक stock okay and he has given his update related to the stock and he has updated in p2p also yahan par dekhiye shiv ji is also talking about some blue dot sharing his knowledge and experience under the p2p learning group so this who are this yellow tick people they are not necessarily to be a sebi registered or aura qualified but yes they share their learning and they are pretty famous into the social different social platform And they have been requested to take the batch of yellow because we experience that they have a good understanding of the market and they have a good knowledge of the market. Okay, so I hope the P2P learning group is clear. If the P2P learning group is clear, can you all give me a thumbs up or you all can confirm me? Please proceed so that I can talk about the rest of the groups. Great. Thank you, everyone. Can I take one more example of anyone who is a club member? कोई एक जन आप club member अगर हो,
तो आप क्लब लिखेंगे तो मैं आपका नाम एज एन एग्जाम्पल लेकर आपके लिए एक एग्जाम्पल बताऊंगी. आई विल ट्राई टू एक्सप्लेन बाई टेकिंग योर नेम. ओके, अश्विनी जी हैव पोस्टेड फर्स्ट क्लब, तो अश्विनी जी का मैं एग्जाम्पल लूंगी. राइट, थैंक यू देवेंद्र जी, शेख जी, थैंक यू सागर जी. ओके, तो एज बिकॉज अश्विनी जी आप क्लब यूजर हैं, तो आई विल बी टॉकिंग अबाउट फ्यू ऑफ द फीचर रिलेटेड टू क्लब ऑल्सो. प्लीज डू नॉट कंसिडर दिस दैट आई एम ट्राइंग टू प्रमोट क्लब, बट एज बिकॉज ऑल द मेंबर्स आर कनेक्टेड हियर, दिस इज द फर्स्ट सेशन, इट इज माई ड्यूटी टू एक्सप्लेन ईच एंड एवरी फीचर रिलेटेड टू स्टॉकिंग सोशल. अगर आप प्रीमियम एंड प्रो यूजर है तो आप भी सुन सकते हैं. देर इज नो हार्म इन नोइंग वॉट इज हैपनिंग इन द अदर ग्रुप विच यू आर नॉट एबल टू पार्टिसिपेट. पहला चीज तो हमें ये क्लियर हो गया दैट अगर मैं क्लब मेंबर नहीं हूँ तो मुझे सिर्फ पी टू पी का एक्सेस मिलेगा. अगर मैं क्लब यूजर हूँ आई विल बी एबल टू गेट एक्सेस ऑफ ऑल दिस. ओके, नाउ अश्विनी जी, लेट्स से इफ एज यू सेड दैट यू आर अ क्लब यूजर, सो आप पहले सीखेंगे स्टॉक आइडियाज क्या होता है. ओके, स्टॉक आइडियाज मतलब हम स्टॉक रिकमेंडेशन देते हैं, वेरी सिंपल भाषा और वेरी सिंपल लैंग्वेज में. किस तरीके का स्टॉक आइडियाज देते हैं स्वाति जी आप लोग? इन्वेस्टिंग में इन्वेस्टिंग रिलेटेड देंगे, ट्रेडिंग में ट्रेडिंग रिलेटेड देंगे. अश्विनी जी अगर आप मुझसे पूछेंगे कि स्वाति जी आप ट्रेडिंग आइडियाज में क्या इंट्राडे का भी कॉल देते हैं, तो अश्विनी जी मैं आपसे आज डे वन पे बहुत सच्चाई बात करूंगी कि इंट्राडे के कॉल्स बहुत ही रेयर होते हैं, बट वी गिव मेनली ऑन ऑन स्विंग ट्रेडिंग, ऑन पोजिशनल, ऑन FNO एंड करेंसी कमोडिटी. ऑल सच ट्रेड्स आर गिवन इन द ट्रेडिंग आइडियाज. ओके, तो एक बार चलिए एक लुक लेते हैं रिलेटेड टू द ट्रेडिंग आइडियाज. फॉर एन एग्जाम्पल, यहाँ पर आप सब अपनी कोई भी पोस्ट को पोस्ट नहीं कर सकते. यू आर नॉट अलाउड टू मेक क्रिएट अ पोस्ट इन द इन्वेस्टिंग आइडियाज और ट्रेडिंग आइडियाज, बिकॉज ये ग्रुप बना ही है ताकि हम आपको ट्रेड के आइडियाज दे सकें और स्टॉक रिकमेंडेशन दे सकें. ठीक है, तो जैसे मैं ट्रेडिंग आइडियाज में जब गई हूँ तो यहाँ पर आपको, ओके, यहाँ पर यू कैन सी दैट देयर इज अ ट्रेड कॉल विच इज गिवन एंड द एक्सपेक्टेड टारगेट इज गिवन बाय ज्योति बुदिया जी. ठीक है, और जब वो होल्डिंग पीरियड या फिर उसका टाइम आ जाएगा व्हेन यू हैव टू एग्जिट, दे विल कीप इन्फॉर्मिंग यू. बट यस, अगर आप उनके किसी भी पोस्ट में अगर उन्होंने कोई ट्रेड कॉल दिया है, एनी आइडियाज दे हैव गिवन, इफ यू वॉन्टेड टू आस्क रिलेटेड टू दैट, आप बेझिझक कमेंट सेक्शन पे क्लिक करके उनसे सवाल पूछ सकते हैं एंड दे विल डेफिनेटली ट्राई टू आंसर यू इन 24 आवर्स. ओके, सो दीज आर द वे दे आर गिविंग यू द ट्रेड कॉल्स लाइक दिस. ओके, थोड़ा सा क्लैरिटी के लिए आप देख, मतलब आप यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे मान लीजिए मैं अगर नीरज देसाई का एक एग्जाम्पल के तौर पर बोलती हूँ, यहाँ पर उन्होंने दिया है, यहाँ पर इफ यू सी द करेंट मार्केट प्राइस इज गिवेन, द स्टॉप लॉस इज गिवेन, द टारगेट इज गिवेन एंड द टाइम फ्रेम इज ऑल्सो गिवेन कि अश्विनी जी आपको कितने दिन तक होल्ड करना है. एवरी क्लैरिटी इज गिवेन, क्लियर क्रिस्टल पिक्चर, एवरीथिंग इज गिवेन एंड अकॉर्डिंगली यू कैन जस्ट टेक द ट्रेड और कॉल. सो उन्होंने आज 6 घंटे, यानी कि आज उन्होंने बोला है दैट द प्राइस हैज रीच टू क्लोज टू 630 एंड हैड मेड अ हाई ऑफ 631. आप अपना पार्शियल प्रॉफिट बुक कर सकते हैं 20% ऑफ द क्वांटिटी विच यू आर होल्डिंग. पर अश्विनी जी, इफ यू डू नॉट वॉन्टेड टू होल्ड फर्दर, इट विल बी योर चॉइस. आप फुल्ली भी एग्जिट कर सकते हैं इफ यू आर सेटिस्फाइड विद वॉट एवर प्रॉफिट यू हैव मेड. आई होप दिस इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू. यहाँ तक आप सबको अगर समझ आया है तो प्लीज कंफर्म मी विद वाई इज अ येस या फिर एंड फॉर नो. आफ्टर दैट आई एम गोइंग टू गिव यू माई मंत्रा ऑफ अंडरस्टैंडिंग फर्दर ऑन दी स्टॉक आइडियाज. पूनम जी, अगर आप सारे इन्वेस्टमेंट आइडियाज और ट्रेडिंग आइडियाज को अगर आप एक्सेस कर पा रही हैं तो आप डेफिनेटली आप क्लब यूजर हैं. ओके ओके ऑलराइट, तो चलिए अब मैं पूनम जी का एक एग्जांपल लेती हूँ. अश्विनी जी, थोड़ा सा आई विल जस्ट टेक एग्जांपल ऑफ पूनम जी ऑल्सो, एज बिकॉज शी वॉज लिटिल कंफ्यूज, आई विल जस्ट ट्राई टू थैंक हर, आई विल जस्ट ट्राई टू हेल्प हर. सो पूनम जी, थैंक यू फॉर द यू नो फॉर द कमेंट. ओके, सो पूनम जी, सो लेट्स से फॉर एग्जाम्पल आज आप डे वन पे आई हैं, आपको सबसे पहला ये रियलाइज हुआ दैट यू आर अ क्लब मेंबर, दैट्स ओके, दैट्स एब्सोल्युटली फाइन, इट हैपेंस विद मेनी ऑफ द यूजर, दैट्स फाइन. ओके,
Now what happens with this is something for everyone. अब यहाँ पे क्या हो रहा है, इफ आई गो टू डिस्कवर चैनल, लेट्स से इफ आई गो टू द डिस्कवर चैनल एंड आई स्क्रॉल लिटिल बिट, सो मुझे ग्रीन टिक का मतलब क्या हो रहा है, ग्रीन टिक का मतलब हो रहा है एक्सपर्ट, मार्केट एक्सपर्ट. ओके, मार्केट एक्सपर्ट का मतलब पूनम जी हो रहा है, अगर किसी के पास में ग्रीन टिक है तो वो डेफिनेटली सेबी रजिस्टर्ड है या फिर आरए क्वालिफाइड है. ये एकदम आंख बंद करके आप सोच सकते हैं बिल्कुल, बिकॉज दिस स्टॉकिश प्लेटफॉर्म इज अ सेबी रजिस्टर्ड प्लेटफॉर्म एंड द पीपल हु आर अलाउड टू गिव अ ग्रीन टिक आर अ सेबी रजिस्टर्ड और आइदर दे आर आरए क्वालिफाइड, दैट इज रिसर्च एनालिस्ट क्वालिफाइड, और वही अलाउड है जो यहाँ पर हमें ट्रेड कॉल्स दे सकते हैं. अब पूनम जी ने लैंड किया स्टॉकिज सोशल में, शी इज गोइंग टू द ट्रेडिंग आइडिया, शी इज गोइंग टू द इन्वेस्टिंग आइडियाज, उन्हें बहुत लोग दिख रहे हैं जो ट्रेडिंग आइडियाज दे रहे हैं. तो अब क्या हो रहा है, शी इज गेटिंग कंफ्यूज. पूनम जी कह रही है कि स्वाति जी आपका कैपिटल तो 5 लाख है, मेरा कैपिटल मान लीजिए 10 लाख है, मैं इस 10 लाख के कैपिटल में कितना सारा ट्रेड लूं, आई एम गेटिंग कंफ्यूज. तो सबसे पहला चीज आई विल गिव अ बेसिक मंत्रा ऑफ टू पूनम जी इज कि पूनम जी सबसे पहले आप ग्रीन टिक के प्रोफाइल में जाइए. ओके, प्रोफाइल में जाइए और 5 से 6 दिन खाली देखिए कि कौन किस तरीके का ट्रेड कॉल देता है. जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड दैट हाउ दे आर पार्टिसिपेटिंग इनटू द मार्केट एंड बेस्ड ऑन दैट जस्ट ट्राई टू चेक चैनलाइज दैट द वे दे आर ट्रेडिंग इनटू द मार्केट, द साइकोलॉजी दे आर पुटिंग इनटू इट, इज इट एक्चुअली मैचिंग टू योर स्टाइल, इफ इट इज देन गो अहेड एंड प्रोसीड. ऑल्सो नंबर टू, you should see the report card of each green tick before you fully trust anyone, right? Of course, Poonam ji and everyone here, of course, आप समझ सकते हैं कि मार्केट में कभी भी कोई चीज 100% कंफर्म नहीं होता है. अगर किसी ग्रीन टिक ने 10 ट्रेड दिया है तो जरूरी नहीं है सर कि वो 10 ट्रेड के 10 ट्रेड आपके सफल हो जाए, राइट? पर येस द प्रोबेबिलिटी हियर इट इज अ गुड बिकॉज हम इनका रिपोर्ट कार्ड मेंशन करते हैं. ओके, सो हाउ विल यू सी द प्रोफाइल ऑफ एनी वन? So let's say if I wanted to check Poonam Chadda. Poonam Chadda, very good. Swati, I can see she is a green tick. Yani ki she is either a SEBI registered or either she is a RA qualified. Okay? Okay, great. Ab main inka dekh rahi hun ki unhone kis tarike ka post kiya hai. Okay? So she is also giving you warning if there is something volatility zyada hai, position close karna hai, profit and all everything hai. ये सब आपने देख लिया. इस तरीके से आप सभी ग्रीन टिक के प्रोफाइल्स देख सकते हैं. ओके, नाउ हाउ विल यू सी द रिपोर्ट कार्ड, हाउ विल यू सी द कॉल समरी? सो सर, यू ऑल हैव टू गो टू द सर्च आइकन. सब ध्यान से देखेंगे. इन द सर्च आइकन यू विल राइट कॉल समरी. द मोमेंट यू राइट कॉल समरी, यू विल गेट अ हैशटैग कॉल कॉल समरी, यू विल क्लिक ऑन दिस. ओके, यहाँ पर सबका क्लियर हिस्ट्री इज मेंशन. यहाँ पे देखिए पूनम चड्ढा का रिस्पॉन्स आया है. यहाँ पर She gives the trade call related to cash market and FNO. Her total profit for the last 15 days is around 18,000 rupees. Okay, and based on per trade is considered to be 1 lakh. So, iska matlab agar Poonam Chadda ne 10 trade diya hai, to hum 10 lakh ka capital ke hisab se sochenge. Par iska matlab Poonam ji, aapko ghabrana nahi hai ki aapko pura 10 lakh isme deploy karna hai. Bilkul nahi. Agar aapke paas capital 50,000 hi hai, तो आप 50,000 के हिसाब से आपको ट्रेड लेनी है जिसके साथ आप ज्यादा रिलेट कर सकती हैं और जिनकी आपको पोर्टफोलियो अच्छी लगती है, बिकॉज पोर्टफोलियो एज इन लाइक उनकी कॉल समरी अच्छी लगती है. तो 2-3 महीने का देखिए ध्यान से और उसके बाद आप उनपे 2-3 महीने का जो रिपोर्ट कार्ड है वो देखिए कॉल समरी, एंड देन यू कैन रिलाय परफेक्टली एज पर टू योर चॉइस. ओके, सो अब पूनम जी का एक सवाल है कि सॉरी मुझसे गलती हो गई कि ये इनका जो रिपोर्ट कार्ड है वो जून मंथ का है. सो सॉरी, आज 15 तारीख है तो कल 16 तारीख को इन सब का रिपोर्ट कार्ड 15 दिन का पब्लिश हो जाएगा. सो हाउ ऑफन डू वी पब्लिश दिस रिपोर्ट कार्ड पूनम जी? वी पब्लिश द रिपोर्ट कार्ड ट्वाइस इन अ मंथ, वन इन 30 डेज, अनदर इन 15 डेज. तो इस महीने का जुलाई का जो 15 दिन का रिपोर्ट कार्ड है आप सबको कल ये कॉल समरी में यहाँ पर अपडेटेड नजर आएगा. सो पूनम जी, अश्विनी जी, अमित जी एंड एवरीवन, आई वुड लाइक टू कन्वे यू ऑल दैट आप हमारे सब्सक्राइबर नहीं हैं. अंडरस्टैंड सर, यू ऑल आर नॉट अ यूजर टू अस, यू हैव बिकम अ पार्ट ऑफ दिस फैमिली. दैट इज व्हाई वी वांटेड टू हैव अ अटमोस्ट क्लैरिटी एंड ट्रांसपेरेंसी विथ ऑल आर
members here. That is why we publish this call summary report with everyone in every 15 days and 30 days. I hope this is clear to all of you, so that then I will proceed further. If you have any question, you can post your question, sir or ma'am. और अगर आपको यहां तक समझ आ गया है तो आप प्लीज मुझे सिग्नल दीजिए, प्रोसीड सो दैट आई कैन स्टार्ट एक्सप्लेनिंग फर्दर टू ऑल ऑफ यू. विदाउट आपके कंफर्मेशन आई विल नॉट प्रोसीड. ओके, ग्रेट, थैंक यू. आई होप मैं धीरे धीरे समझाने की कोशिश कर रही हूँ और आप सबको अच्छे से समझ आ रहा होगा. थैंक यू लीना जी फॉर ब्लेसिंग मी. आई रियली नीड लॉट ऑफ ब्लेसिंग दिस डेज. I really need that for me and for my family. Thank you. All right. So I got a confirmation from everyone almost, so that I can proceed further. Sorry, I will extend the session by another 10 minutes. So I would request you everyone to please be bear with me. मुझे थोड़ी कम टाइम मिली पर मैं कोशिश करूंगी. Okay. चलिए. Now I'm proceeding further for all the club user. अब मैंने आपको investing ideas and trading ideas तो समझा दिया. Now you all have to understand what are these doubt solving groups. Okay, सबसे पहला चीज देखिए, I do lot of investment. मैं personal अपनी बात कर रही हूँ, इसीलिए मैं ये सारे group को follow करती हूँ. मैं FNO में बिल्कुल भी participate नहीं करती, इसीलिए मैंने ये club को join नहीं किया है. मैं currency and commodity में बिल्कुल भी participate नहीं करती, इसीलिए मैंने join नहीं किया है. पर I am a club member, मैं चाहे तो इसे click करूंगी और मैं इसे join भी कर सकती हूँ. If I understand and accept, तो मैं इस group में join कर लूंगी. So actually for me, I do not want any such information which I am not interested in, या फिर मैं जिसमें participate नहीं कर सकती. But always I have a choice to be a part of any such group. आप सबको समझ आया? Now doubt solving का मतलब क्या हुआ? I will take Anil ji's example. So Anil ji is a club user. अब क्या हो रहा है कि अनिल जी क्या करते हैं, वो स्विंग ट्रेडिंग करते हैं. ओके, ही इज अ ट्रेडर एंड ही डज स्विंग ट्रेडिंग. सो अनिल जी को क्या हो रहा है कि एक स्टॉक है जिसका ब्रेकआउट लेवल आ रहा है. ओके, सो अनिल जी को लग रहा है कि ये ब्रेकआउट लेवल देने वाला है पक्का से, दिस विल गिव अ ब्रेकआउट. बट अनिल जी इज लिटिल बिट इन टू डिलेमा. ही वॉन्टेड टू कन्फर्म दिस. होम शुड ही कन्फर्म? शैल ही गो टू हिज फ्रेंड्स और ही वॉच टू द डिफरेंट न्यूज चैनल और गो टू द डिफरेंट टेलीग्राम चैनल? नो वेर ही हैज टू गो. ही हैज टू डायरेक्टली कम टू द टेक्निकल क्लब. सर, टेक्निकल क्लब अनिल जी क्या लिखा हुआ है? डाउट सॉल्विंग. यानी आपके दिल में और या आपके दिमाग में कुछ भी डाउट है तो आपको सही ग्रुप में डाउट पूछना है. तो आपका जो सवाल है ब्रेकआउट रिलेटेड, तो वो एक टेक्निकल सवाल है. तो आप टेक्निकल में जाइए और स्टार्ट अ डिस्कशन में अपना वो सवाल पूछिए. जैसे ही आप वो सवाल ड्यूरिंग द लाइव मार्केट में पूछेंगे, अनिल जी विद इन 5 मिनट्स आपको आपके सवाल का जवाब मिल जाएगा. ड्यूरिंग द लाइव मार्केट विद इन 5 मिनट्स यू गेट द आंसर अनिल जी. ओके, नाउ अनिल जी सेज की स्वाति, अगर मैं मार्केट पोस्ट मार्केट पूछू तब मुझे कब जवाब मिलेगा? तो अनिल जी हम थोड़ा टाइम लेंगे, मे बी एंड ऑफ द डे या फिर नेक्स्ट डे हम बता पाएंगे. पर अगर आप लाइव मार्केट के दौरान पूछेंगे तो विद इन 5 मिनट्स के अंदर आपको जवाब मिल जाएगा. एंड हु विल गिव द आंसर? द आंसर विल बी गिवन बाय द ब्लू टिक पीपल. डिस्कवर में दोबारा मैं जा रही हूँ, डिस्कवर में आपको हमारे एक्सपर्ट्स दिख रहे होंगे. तो यहाँ पे देखिए सबके पास ब्लू टिक है. ओके, देखिए ऑल आर हियर ब्लू टिक. ये ब्लू टिक का मतलब होता है दैट दे आर अ full time working with stockage team and definitely they are RA qualified people. They are research analyst qualified, exam qualified, so they are the one who will give you the answer, right? So ab Anil ji main aap sabko sikhaungi that Anil ji kaise sawal kuch puchhenge. Okay, are we all ready to learn how to ask question in the different doubt solving group? जो मैं तरीका आपको यहाँ पे सिखा रही हूँ, ये सेम ही तरीके से आपको डिफरेंट डाउट सॉल्विंग ग्रुप में सवाल पूछना है. ओके, आई होप दिस इज क्लियर. चलिए, ऑल आई ऑन माय स्क्रीन एवरीवन प्लीज. या सो लेट्स से राइट नाउ आई हैव अ क्वेश्चन. वो क्वेश्चन क्या है मेरे दिमाग में नहीं है, तो इसीलिए मैंने टेस्ट करके लिख दिया. एक सैंपल कर रही हूँ मैं आप सबके साथ में, ठीक है? सो मैंने यहाँ पर टेस्ट कर दिया
एंड आई विल यूज अ डॉलर साइन. द मोमेंट आई यूज डॉलर साइन, अनिल जी आप देख पाएंगे कि एक सेक्टर का लिस्ट आ गया. पर नहीं अनिल जी, मुझे ना अभी फिलहाल एक बैंक के बारे में पूछना है, विच इज HDFC बैंक. तो मैं लिखूंगी विदाउट स्पेस दिए हुए, मैं सिर्फ डॉलर का साइन यूज करके विदाउट स्पेस दिए HDFC लिखूंगी. द मोमेंट आई राइट HDFC, आई विल सी द ड्रॉप डाउन लिस्ट ऑफ HDFC रिलेटेड ऑल स्टॉक. ठीक है, सो अनिल जी व्हाट वी वर लुकिंग एट, वी वर लुकिंग फॉर HDFC बैंक. एंड वॉट एवर इमेज यू वॉन्टेड टू अटैच, चार्ट और एनीथिंग, यू कैन पोस्ट योर क्वेश्चन. पर टेस्ट मत लिखिएगा प्लीज, आपका जो सवाल होगा वो पूछिएगा. ठीक है, कोई स्टॉक स्पेसिफिक भी होगा तो भी आप पूछ सकते हैं कि मैं इसको होल्ड करूं या नहीं करूं, ये सारी भी सवाल आप पूछ सकते हैं. तो नॉट वरी अबाउट दैट, डरिएगा नहीं, सवाल पूछना है आप सबको. ठीक है, मैं और एक बार एग्जाम्पल दिखाती हूँ आप सबको. दिस टाइम आई वॉन्टेड टू सेलेक्ट इंडस्ट्री, आई मीन द सेक्टर. तो मैं डॉलर यूज किया मैंने, और इस बार मुझे किसी पावर सेक्टर के बारे में समझना है. तो मैंने पावर लिख दिया. तो मैं देखिए, अगर डॉलर देकर इफ आई एम गिविंग अ स्पेस, इट विल नॉट गिव मी अ स्टॉक नेम. प्लीज रिमेम्बर, डॉलर देने के बाद आपको स्पेस नहीं देना है. सो व्हेन आई गिव अ डॉलर, दिस टाइम आई वांटेड टू सेलेक्ट अ पावर स्टॉक. सो मैं अदानी पावर सेलेक्ट करना चाहती हूँ, पर मैंने केवल अदानी लिखा, एंड अदानी रिलेटेड जितने भी स्टॉक्स हैं वो मेरे सामने आ गए. आई विल सेलेक्ट अदानी पावर, और जो भी आपका क्वेश्चन है आप यहाँ पे पूछ सकते हैं, एंड यू विल गेट द आंसर. आई होप यू ऑल हैव अंडरस्टूड हाउ टू आस्क क्वेश्चन इन डिफरेंट डाउट सॉल्विंग ग्रुप. अब मैं फटाफट आप सबको बता दूं दैट इफ यू आर आस्किंग एनी क्वेश्चन इन द फंडामेंटल क्लब, तो ये इन्वेस्टमेंट रिलेटेड ही आपका डेफिनेटली होगा. हम PMS नहीं करते हैं सर, पर्सनल मैनेज नहीं करते किसी का, पर आपके अगर कुछ होल्डिंग्स है आप उसके बारे में डेफिनेटली पूछ सकते हैं, या किसी भी इन्वेस्टमेंट रिलेटेड भी पूछ सकते हैं अंडर द फंडामेंटल क्लब. ओके, और अगर आप फंडामेंटल क्लब में कोई सवाल करते हैं तो आपको 24 घंटे से 48 आवर्स के अंदर जवाब मिल जाएगा. अगर आप अपना सवाल FNO या करेंसी कमोडिटी में पूछते हैं तो विद इन 20 to 25 मिनट्स के अंदर आपको ड्यूरिंग द लाइव मार्केट जवाब मिल जाएगा. इफ यू आर आस्किंग क्वेश्चन रिलेटेड टू म्यूचुअल फंड्स, देन यू गेट द रिप्लाई विद इन 24 to 48 आवर्स. कुमार जी, यू कैन टेक द एडवांटेज ऑफ P2P लर्निंग, एंड यू नो यू कैन टेक द एडवांटेज ऑफ लर्निंग फ्रॉम अदर्स, एंड यू कैन इवन शेयर योर लर्निंग्स विद अदर्स. एनी अदर क्वेश्चन दैट एनीवन हैज? नहीं रघुवेंद्र जी, आप क्या होगा ना रघुवेंद्र जी, जैसे मैंने आपको बताया कि दैट अगर आप क्लब यूजर हैं तो ही आप डाउट सॉल्विंग में सवाल पूछ सकते हैं सर, क्योंकि ये सारे ग्रुप्स आपके लिए लॉक दिख रही होगी, आप उसको आप ओपन ही नहीं कर पाएंगे. वो आपको कहेगा कि आप क्लब में अपग्रेड कीजिए. तो सर मैंने ये, आप लोग ऐसा बिल्कुल भी मत समझेंगे कि कुमार जी रघु जी दैट यू नो रघुविंदर जी कि मैं आप सबको यहाँ पर क्लब खरीदने तुरंत के तुरंत बोल रही हूँ, बिल्कुल भी नहीं. आप धीरे धीरे आगे बढ़ सकते हैं, आप पहले थोड़ा सा स्टॉकेज को यूज कीजिए. ऐसा नहीं है कि जिन्होंने क्लब ले लिया उनको बहुत यू नो उनको अच्छी चीजें हासिल हो गई और आपको नहीं हो रही है. सर डू नॉट वरी, गो विथ योर स्पेस. आपकी आप जैसा आगे बढ़ना चाहते हैं आप वैसे करेंगे. हमारा प्यार प्रो यूजर के लिए भी है, प्रीमियम यूजर के लिए भी है, और क्लब यूजर के लिए भी है. सर हम यहाँ पे बहुत सारा, मिस्टर सिंह हम यहाँ पे बहुत सारा लर्निंग चीजें भी शेयर करते हैं, जैसे कि पोस्ट मार्केट एनालिसिस. जो देखिए मैंने आपको सबको चार्ट्स दिखाया था, एक मिनट रुक जाइए मैं एक बार डाउनलोड में ओपन करती हूँ, एक सेकेंड. राइट, ये देखिए जैसे कि पोस्ट मार्केट एनालिसिस है ना, इसके बारे में भी हम आप सबको बताते रहते हैं. ये पोस्ट मार्केट एनालिसिस जो होता है वो जनरली एवरी फ्राइडे होता है, जो आप सबके लिए अवेलेबल है फॉर प्रीमियम एंड प्रो यूजर. और ये सारी चीजों के बारे में हम पोस्ट करते हैं एट फ्रॉम द कस्टमर डिलाइट हैंडल, और ये सारी लर्निंग की चीजें पोस्ट होती है P2P लर्निंग ग्रुप में ही सर. तो वो वहां से सर आप इसका फायदा उठा सकते हैं. ओके, सो आई थिंक आई हैव अनदर 2 more minutes टू कंक्लूड द सेशन. सो इससे पहले लाइक मैं फटाफट आप सबको बताऊं दैट हाउ टू सी द रिकॉर्डिंग ऑफ द सेशन. एक बहुत ही बेसिक चीज है कि अगर आपको हमारे सारे सेशंस की रिकॉर्डिंग देखनी है तो आप स्टॉकिच के यूट्यूब चैनल पे जा सकते हैं, एंड अंडर दैट वीडियोज यू विल सी डेट वाइज सारे सेशंस के रिकॉर्डिंग दिए गए हैं. ओके,
अगर आप स्टॉकिक्स सोशल में इस प्रैक्टिकल प्लेटफॉर्म पे अगर आप सीखना चाहें कि देखना चाहें कि दैट हाउ टू वॉच द रिकॉर्डिंग, सो यू ऑल हैव टू सी एवरी वन ऑन माई स्क्रीन. आप रिकॉर्ड रिकॉर्डिंग कुछ भी कपल ऑफ लेटर्स लिखेंगे तो आपको रिकॉर्डिंग का हैशटैग मिलेगा. यू हैव टू क्लिक ऑन एड टू सर्च, यानी कि आपको एडवांस सर्च करना है, हैशटैग भी क्लिक नहीं करना है. और आप लिखेंगे कस्टमर या कस्टम कुछ भी वर्ड लिखेंगे तो आपको कस्टमर डिलाइट टीम का हैंडल आ जाएगा. आपको दोबारा सर्च करना है एड टू सर्च एंड देन यू क्लिक ऑन सर्च बटन, राइट. इस तरीके से आप सारे सेशंस की रिकॉर्डिंग आपको यहाँ पर उपलब्ध हो जाएगी. यू विल बी एबल टू सी ऑल द सेशंस रिकॉर्डिंग हियर. Alright, so with this, I have to end the session now. Can I get some feedback related to today's session? And yes, I wanted to introduce myself. There are many people who are asking me in privately chat about me. So let me convey, because mujhe aisa lagta hai ki, like, you know, mera introduction utna maine nahi rakhta hai, but still let me introduce myself. I am Swati Jaiswal and I am the Vice President for Customer Delight Team of Stockage. और मैं सबसे आप सबसे कहना चाहती हूँ कि सर आपने प्रीमियम लिया है या प्रो लिया है या क्लब लिया है, डजेंट मैटर. आप हमारे फैमिली का पार्ट हो एंड यू हैव बिकम अ पार्ट ऑफ द फैमिली. इफ यू हैव एनी इशू यू कैन ऑलवेज रीच आउट टू अस, आई विल ऑलवेज हेल्प यू. ओके, वी आवर टीम विल डेफिनेटली हेल्प यू. आई होप ये सेशन आप सबको अच्छा लगा. मेरी कोशिश थी कि मैं कुछ कुछ चीजें सिखा सकूँ, कुछ भी. अगर मैंने 2% भी आपको सिखा पाया तो आई विल थिंक दैट यू नो माई वर्क फॉर टूडे वॉज अ सक्सेसफुल डे. ऑलराइट, थैंक यू एवरी वन एंड प्लीज कन्वे माई रिगार्ड्स एंड लव टू द एल्डर एंड द यंगर वंस एट योर होम एंड एंड स्टे ब्लेस्ड. और कल का सेशन याद रहेगा आप सबको, दैट टुमारो सेशन विल बी ऑन इन्वेस्टमेंट फंडामेंटल फीचर सारा हम सिखाएंगे कल. थैंक यू सुनील जी, आई रियली नीड ब्लेसिंग. आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप मुझे ब्लेस करें, बिकॉज इस समय मुझे आप सबकी ब्लेसिंग्स की बहुत जरूरत है. या ऑलराइट, सो थैंक यू एवरीवन एंड लॉट ऑफ लव एंड रिगार्ड्स टू द एल्डर वन योर होम. प्लीज कल हम सेम ही लिंक से आपको अटेंड करना है टुमारो सेशन एट 6 PM टू अंडरस्टैंड कि इन्वेस्टमेंट का जो फीचर है वो कैसे अच्छे से यूज करें. अगर आप जानना चाहेंगे कि इन्वेस्टमेंट रिलेटेड मेरा फेवरेट फीचर क्या है, तो मैं आप सबको बताना चाहूंगी that investment related मेरा सबसे favorite feature है is investment ideas. वो मेरा one of my favorite feature है और उससे मैं अपना personal investment भी करती हूँ, बहुत लोग भी करते हैं. तो वो feature कल अच्छे से सीखिएगा क्योंकि कल वो feature सबसे पहला cover होगा. Okay, all right, so everyone take care and have a great evening. Bye bye.